हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आपका मेरे इस नए चैनल में। हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करते हैं आपके साथ काली खांसी, जिसको कुकुर खांसी के नाम से भी जाना जाता है और इंग्लिश में इसको वोपिंग कफ के नाम से जाना जाता है। इसके बारे में डिस्कस करते हैं। यह रोग जो कि प्रायः छोटे बच्चों में होता है, ये बोर्डीटेला पेस्टिस और हीमोफाइलस पर्टुसिस नामक जीवाणु के द्वारा होता है। यानी कि किस जीवाणु से होते हैं? दो जीवाणु है, एक तो बोर्डीटेला पेस्टिस और दूसरा हीमोफाइलस पर्टुसिस। ये दो जीवाणु के कारण जो है यह काली खांसी या कुकुर खांसी या वोपिंग खांसी हो जाया करती है। आइए स्टूडेंट्स के लक्षण जो सिम्टम्स हैं इसको देख लेते हैं। बच्चों को बहुत देर तक कष्टदायक खांसी आती है। इसका लक्षण क्या है? बच्चों को बहुत देर तक कष्टदायक, बहुत ही प्रॉब्लम करने वाली खांसी उत्पन्न होती है। यहाँ तक कि खांसते खांसते बच्चे अपना मल और मूत्र दोनों का त्याग कर देते हैं। इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है कि वो लैट्रिन बाथरूम साफ कर देते हैं। खांसी तब बंद होती है, कब होती है बंद? जब खांसते खांसते थोड़ा सा स्राव यानी कि जो मुंह से जो कफ है वो बाहर निकल आता है। इस रोग के कारण कई शिशुओं की मृत्यु भी हो जाती है। ये इतना डेंजरस है बच्चों के लिए कि कई बार खांसते खांसते इतनी प्रॉब्लम हो जाती है उनको कि बच्चे जो हैं मृत्यु तक इनकी हो जाती है। इसलिए बच्चों को डीपीटी का टीका लगवाकर क्या करना चाहिए? बच्चों को डीपीटी का टीका लगवाकर शिशुओं में इस रोग के लिए प्रतिरोधकता उत्पन्न करा देनी चाहिए। यानी कि बच्चों को यदि आपको सेफ रखना है तो बच्चों पे आपको डीपीटी का टीका लगाना बहुत आवश्यक है। अब देखते हैं स्टूडेंट्स की इसकी जो है रोकथाम और बचाव या उपचार किस तरह से करेंगे, यानी कि प्रिवेंशन एंड ट्रीटमेंट किस तरह से किया जाना चाहिए। तो सबसे पहले देखिए, आपके पास इस रोग की रोकथाम का सर्वोत्तम उपाय है। यदि आपको इस रोग से बचना है तो इसका सबसे बेस्ट ऑप्शन है कि बच्चों को 6 सप्ताह बाद, यानी कि जैसे अभी टीका लग गया उसके ठीक 6 हफ्ते बाद डीपीटी का टीका लगवाना चाहिए। डीपीटी, ये आपने महसूस किया होगा कि डीपीटी है क्या। डीपीटी जो है 3 शब्दों से बना है। डी का मतलब होता है डिप्थीरिया, पी का मतलब होता है पार्टुसिस और टी का मतलब होता है टिटनेस। यानी कि डीपीटी यानी कि डिप्थीरिया, पार्टुसिस और टिटनेस, ये 3 चीजों का मिश्रण और ये टीका लगाया जाता है। अब आते हैं पॉइंट नंबर 2 पर। पॉइंट नंबर 2 पर देखिए स्टूडेंट्स, ये आपके पास एरिथ्रोमाइसिन लाभकारी प्रतिजैविक होता है। यानी कि इस जो कुकुर खांसी है, काली खांसी से बचाव के लिए एरिथ्रोमाइसिन नामक एक जो एंटीजैविक यानी कि प्रतिजैविक जो है वो काफ़ी उपयोगी और कारगर सिद्ध होती है। और डीपीटी तो मैंने आपको बता ही दिया। तो स्टूडेंट्स, यह एक काफ़ी खतरनाक बीमारी है छोटे बच्चों के लिए, जो कि काफ़ी हार्मफुल भी है और परिवार के लिए भी ये काफ़ी दिक्कत का सबब बन सकती हैं। तो आई होप स्टूडेंट्स आपने यह जो काली खांसी है, कुकुर खांसी, इसको काफ़ी अच्छे ढंग से समझ लिया होगा। यदि आपको यह वीडियो अच्छे ढंग से समझ में आ गई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपको नए वीडियो में किसी दूसरे टॉपिक के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वन।